अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज की हमारी वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। हमारी वीडियो आज रेसिपी से हट के है। आज मैं आपको बताऊंगी कि अमरूद के क्या फ़ायदे हैं। ख़ासकर अमरूद जो है वो खांसी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। खांसी में जो है अमरूद किस तरह इस्तेमाल होता है, इसके तरीके मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह इसको खुश्क खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह आप इसको बलगम वाली खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अमरूद जो है वो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। इसमें विटामिन सी, आयरन, पोटाशियम और बहुत सारे ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं। अमरूद फाइबर से भी भरपूर होता है। अमरूद में विटामिन सी और आयरन खांसी ख़त्म करने में अहम किरदार अदा करता है। तो चाहे खुश्क आपकी खांसी खुश्क हो या बलगम वाली खांसी हो, दोनों में अमरूद जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। लेकिन दोनों तरीक़ों से दोनों बीमारियों में आप जो है वो डिफ़रेंट तरीके से अमरूद को इस्तेमाल करेंगे। तो अब मैं आपको बताऊँगी कि किस तरह आपने सबसे पहले हम खुश्क खांसी के बारे में देखेंगे कि खुश्क खांसी में आप किस तरह अमरूद को इस्तेमाल कर सकते हैं। खुश्क खांसी में क्या होता है कि इसमें जो है वो गला खुश्क हो जाता है, ज़ुबान और हल्क जो है वो मुस्तकिल खुश्क रहता है। ऐसा लगता है जैसे किसी ने फंदा डाल दिया हो और आपको प्यास भी बहुत ज़्यादा लगती है और खुश्क खांसनी बार-बार खांसने की वजह से जो है वो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो इस तरह आप क्या करेंगे कि इसमें आप अमरूद को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कि सबसे पहले आप अमरूद को धो लें, उसको बारीक जो है वो काट लें। ठीक है, जब आपने इसको बारीक काट लिया तो आप इसमें दूसरी चीज़ जो लेंगे वो है हमारी दालचीनी पाउडर। दालचीनी पाउडर डाल लेंगे इस पे, ऊपर थोड़ा-सा हल्का-सा दालचीनी पाउडर जो है वो अमरूद के ऊपर छिड़क लेंगे और उसके बाद शहद भी डाल लेंगे। अच्छे तरीके से ये दोनों चीज़ें इसमें मिक्स करेंगे और फिर जो है वो आप इसको इस्तेमाल करें। आपने इसको इस्तेमाल करने के बाद पानी नहीं पीना, ये बात आप याद रखें। आपने पहले पानी पीना है, ठीक है? बाद में आप पानी नहीं पी सकते। तो आप देखेंगे 1-2 दिनों में ही आप फ़र्क साफ़ नज़र आ जाए। दूसरी हमारी है बलगम वाली खांसी। इसमें हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसमें हमें जो है वो बहुत ज़्यादा फेफड़ों में दर्द रहता है, गले में दर्द रहता है, टाँगों में भी दर्द रहता है। तो इसमें हम खांसी को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं कि सबसे पहले आप 1-2 अमरूद ले लें, उनको अच्छे तरीके से धो लें और खुश्क कर लें। उसको तवे पे भून लें, जब इसका छिलका जल जाए तो फिर क्या करें, इसको काटें और काली मिर्च और काला नमक जो है वो छिड़क लें। इसको आप रात को सोने से पहले इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह 2 दिनों के अंदर-अंदर आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप ये रेमेडी ज़रूर आज़माएँ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मज़ेदार से अमरूद जो है वो एंजॉय करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।